ये ले कपड़े और जल्दी से तैयार होके बाहर आ। क्यों चाची? तुझे देखने लड़के वाले आ रहे हैं। चाची मैं पढ़ लिख कुछ बनना चाहती हूँ और मेरी माँ का भी यही ख्वाहिश थी। जुबान लड़ाती है? पढ़ाई के लिए तेरा बाप खर्चा देता है क्या? जा जल्दी से तैयार हो क्या। शादी तो तूने होने नहीं दी और बैठ गई पढ़ाई करने। चाची मैं घर का सारा काम करूँगी, लेकिन हमको पढ़ने दीजिए। ये दिन देखने से अच्छा होता कि तेरी माँ भी तुझे अपने साथ ले गई होती। तो मुझे जन्म देकर क्यों छोड़ के चली गई माँ? मुझे भी अपने साथ लेके चली जाती।